हेलो एंड नमस्ते, आपका स्वागत है आपकी अपना फेवरेट चैनल माई ग्लोबल एक्टिविटीज़ पर। तो मेरी भाइयों, आप जैसे कि देख रहे हो कि मेरा सोलर मशीन को वाटर पम्प यहाँ से उसका मतलब ये जो क्लेम है वो उसका नट बोल्ट बाहर हो चुकी है। तो गैस एक क्लेम अलग से यह पीछे आ चुकी है, तो अभी पानी निकल के आ रहा है। तो अभी इसको मैं बंद करूँगा और आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा किस तरह इसको बंद करना है, जो कि अपना सोलर मशीन का वाटर पम्प है। और ये जो वाइल सेल है इसको ये टूट गया है, तो मेरे पास नया वाला वाइल सेल है, तो मैं इसी को पुराना वालों को लगा के फिर इसको टाइट करूँगा। ठीक है गैस, तो इस वीडियो को जरूर लास्ट तक देखना अगर आपको भी इसको सीखना है किस तरह इसको आपको लगाना है। तो सिंपल सा प्रोसेस है गाइस, तो चल फिर लगा देता हूँ मैं इसको फट से। ठीक है, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब करना, और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना। ठीक है, आपको इस तरह से दो नोट देखने को मिलेगा। तो एक है इसमें से मैं पहले फंसा देता हूँ एक को, जब तक टाइट नहीं होगा तब तक यह पानी निकलेते रहेगा अपनी वेल सेल के यहाँ से। ठीक है, जो कि पोली का रॉड है उस बीच से निकल के आ जाता है गैस पानी। तो इस तरह से पानी निकल के आ जाता है। तो गैस चलाने का टाइम थोड़ा थोड़ा पानी पाइप से अपना कूलर इंजन पर जाता है। ठीक, वाटर कूलर इंजन पर गैस। तो उसके लिए हमें इसको बंद करना चाहिए, जो कि अपना वाइल सेल का क्लैम होता है, इसमें बीच में एक वाइल सेल होता है गैस, वो लगा कि ये दोनों साइड आपको नॉट है उसको टाइट करना होगा पूरी तरह से। ठीक है गैस, मैं अभी तक टाइट नहीं किया तो उसी वजह से लगा कि फिर ये पानी निकाल कर जाता है। तो गैस किस तरह आपको टाइट करना है और किस तरह लगाना है सारे अब स्टेप बाय स्टेप आपको देखने को मिलेगा इस वीडियो पर। तो फिर से मैं रिक्वेस्ट करता गैस, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब करना, और ये जो वाइल सेल है टूटा फूटा वाला पुराना वाइल सेल वो लगा दिया, क्योंकि मेरे पास नया वाला वाइल सेल नहीं है गैस। और ये अपना वाटर पंप भी काफ़ी पुराना हो चुकी है। आप देख रहे हो साइड से भी पानी निकल कर जाता है। तो उसी वजह से प्लास्टिक में रेपर करके इसको बांध के रखा है, ताकि पानी चारों तरफ से बाहर ना निकले। ठीक है गैस, तो जिसे तैसे में मैं काम चला रहा है, तो इसको मैं अभी लगा दूँगा टाइट करके। तो इस वीडियो को जरूर लास्ट तक देखना गैस। तो चल फिर एक म्यूजिक का साथ दे देता हूँ मैं, वीडियो को लास्ट तक देखना, और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और इस तरह की वीडियो आपको भी दिखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।